तो फ्रेंड्स, आज जोरावर का फर्स्ट दिन है और जोरावर से ज़्यादा तो मेरी नई जर्नी अब स्टार्ट हो रही है। स्कूल डेली, अब मुझे भी इसके साथ साथ सारी एक्टिविटी करनी पड़ेगी। पर चलो, कोई बात नहीं, माँ हूँ मैं हर काम करूँगी। और मेरी आंखों में खुशी के आंसू भी है, क्योंकि आज मेरा पुत्र जो है पहला दिन है उसका। और वाहेगुरु जी से यही अरदास है कि मेरा पुत्र अच्छे से पढ़ाई करे। और रेडी, चलो वाहेगुरु जी का खालसा बोल दो, ऐदा बोल दो, सारे मेनू अपना अपना आशीर्वाद दे दो। हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। सुबह का नज़ारा देख लीजिए आप, कुछ ऐसा था। और मैं गई किचन में और आज हमारे सुबह से ही लाइट नहीं है, मतलब रात से ही नहीं है। आज जोरावर का फर्स्ट डे है और कुछ ना कुछ तो ऐसा होता है, तो मैं ऐसे ही बना लेते हैं आज का ब्रेकफास्ट। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं सबसे पहले आटा ही गूंद के रख देती हूँ साइड में, और उसके बाद मैं फटाफट सब्जी बनाऊंगी। तो आप बने रहिए, और मेरे आज के ब्लॉग में बहुत ही खास होने वाला है, बिकॉज आज जोरावर का फर्स्ट डे है। तो आप भी वॉच करना कि किस तरह। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से मशरूम ले लिए हैं जोरावर के लिए, क्योंकि अभी मेरे पास जो अवेलेबल है मैं उसी से ही लंच तैयार करूँगी जोरावर के लिए। और अभी इतना ज़्यादा भी नहीं देना है, थोड़ा सा ही क्वान्टिटी में देना है। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच घी का ले रही हूँ, और इसी में ही मैं आज जोरावर के लिए लंच की सब्जी तैयार करूँगी। ये जोरावर की नानी लेके आई थी इसके लिए घी, तो मैं इसी में ही हल्का सा। एक कली लहसुन भी ऐड कर देती हूँ। थोड़ी थोड़ी मात्रा में नमक और हल्दी ऐड कर देती हूँ इसमें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सब्जी बन चुकी है, आप देख सकते हो। जोरावर थे मैं पिटू की ऐसी चीजें नहीं लाई होंगी, और आज जी डायरी है ना पुत, इन इतें ही रखनी आ, ठीक है? और मैं इन फड़ानी आ, ठीक है? मैं वो लगाती जिल्द जी पिछे नू हो जरा इत इत उपर पानी ना बेटे, तू सारा गिला करता आया।
ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਟਿਫਨ ਪਾਤਾ ਇੱਥੇ ਦੇਖ ਇੱਥੇ ਟਿਫਨ ਆ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਜਦ ਮੈਮ ਬੋਲੂਗੀ ਨਾ ਬੈਗ 'ਚ ਆ ਬੋਲ ਦੇਣਾ ਕਿ ਮੈਮ ਬੈਗ 'ਚ ਹੈਗਾ ਠੀਕ ਆ ਚਲ ਫਟਾਫਟ ਹੁਣ ਤਿਆਰ ਹੋ ਇੱਥੇ ਆ ਡੀ ਚਲੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਬੋਲ ਦੋ ਏਦਾਂ ਬੋਲ ਦੋ ਸਾਰੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦੇ ਦੋ ਅੱਜ ਤੋਂ ਮੈਂ ਸਕੂਲ ਚੱਲਿਆ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਬਲੌਗ 'ਚ ਦੇਖਿਆ ਕਰਨਾ ਕਿ ਰੋਜ਼ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਛੋਣਾ ਪੁੱਤ ਕਿਹੜੀ ਆ ਤਾਂ ਬੇਟਾ ਕੱਲ ਪਰਸੋਂ ਤੇ ਲੈ ਜਾਣੀ ਨਾ ਅੱਜ ਤੋਂ ਮੈਮ ਨੇ ਹਾਂ ਹੈਗੀ ਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਮੈਂ ਰੱਖੀ ਹੋ ਬੇਟਾ ਹਾਂ ਹੈ ਬੇਟਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਫਿਰ ਸਿੱਟ ਦੋ ਸਿੱਟ ਦੋ ਛੱਡ ਆਇਆ ਜੋਰਾਵਰ ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਲ ਜਾਣ ਦੇ ਲਈ ਐਕਸਾਈਟਿਡ ਹੋ ਹੈ ਜੋਰਾਵਰ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰੀਦਾ ਹੁੰਦਾ ਇੱਥੇ ਖੜਾ ਹੋ ਜਾ ਪਾਪਾ ਨਾਲ ਨਾ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣੇ ਚੱਲ ਜਾਓ ਬੇਟਾ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਠੀਕ ਆ ਇੱਦਾਂ ਦੇਖਿਓ ਬਹੁਤ ਛੋਣਾ ਪੁੱਤ ਮੇਰਾ ਜੇ ਪਾਪਾ ਜੀ ਪੈਸੇ ਦਿਓਗੇ ਨਾ ਲਈ ਨਾ ਪੁੱਤ ਠੀਕ ਆ ਇੱਦਾਂ ਬੋਲੀ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਪੈਸੇ ਦਾ ਬਾਏ ਜੋਰਾਵਰ ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ ਇੱਧਰ ਤਾਂ ਦੇਖ ਲਓ ਪੁੱਤ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖੋ ਬਾਏ ਬਾਏ ਸੁਬਹਾ ਕੇ 8 ਵਜੇ ਸੇ ਅਭੀ ਤੱਕ ਮਤਲਬ ਅਬ 11 ਬਜਨੇ ਵਾਲੇ ਹੈ ਤੋ ਅਭੀ ਤੱਕ ਜੋਰਾਵਰ ਕੇ ਪਾਪਾ ਵੀ ਵਹੀ ਬੈਠੇ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਜੋਰਾਵਰ ਰੋਇਆ ਲੇਕਿਨ ਅਭੀ ਫੋਨ ਆਇਆ ਥਾ ਉਨਕਾ ਕਹਿ ਰਹੇ ਥੇ ਕਿ ਜੋਰਾਵਰ ਨਹੀਂ ਰੋਇਆ ਹੈ ਔਰ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਬਾਹਰ ਅਬ ਔਰ ਪਹੁੰਚਣੇ ਵਾਲੇ ਹੋਂਗੇ ਤੋ ਆਪਕੋ ਦਿਖਾਤੇ ਹੈ ਜੋਰਾਵਰ ਕਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਕਿਆ ਹੋਗਾ ਉਹ ਮੁਝੇ ਕਿਆ ਬਤਾਏਗਾ ਤੋ ਬਨੇ ਰਹੀਏ ਬਲੌਗ ਮੈਂ ਤੋ ਮੈਂ ਬਾਟ ਵਾਟ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹੂੰ ਲੋ ਰਾਸਤਾ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹੂੰ ਕਿ ਕਬ ਮੇਰਾ ਜੋਰਾਵਰ ਆਏਗਾ ਮਾਂ ਕਾ ਦਿਲ ਤੋ ਐਸਾ ਹੀ ਹੋਤਾ ਹੈ ਮੁਝੇ ਤੋ ਕਹੀਂ ਦਿਖਾਈ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹਾ ਹੈ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਜੋਰਾਵਰ ਤੁਸੀਂ ਰੋਏ ਨੀ ਬੇਟਾ ਕਾਹਦੇ ਲੈਣੀ ਰੋਏ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਨੀ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਮੰਮਾ ਦੀ ਇਹਦਾ ਇੱਧਰ ਪੈਰੀ ਮੱਥਾ ਹੱਥ ਟੇਕੋ ਬੇਟਾ ਨਾਨੀ ਦੀ ਪੈਰੀ ਹੱਥ ਲਾਈ ਦਾ ਅਭੀ ਨਵਰਾਤਰਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬੱਚੋ ਸੇ ਮੈਂ ਪੈਰ ਨਹੀਂ ਥਲਾ ਰਹੀ ਬੱਚੋ ਸੇ ਆਪਨੇ ਤਾਂ ਜਿੰਦੂ ਕੇ ਲਈ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾ ਫਿਰ ਕਿੱਦਾਂ ਰਹਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿੱਥੇ ਆ ਹੋਟਲ ਬੇਟਾ ਵਾਟਰ ਬੋਟਲ ਕਿੱਥੇ ਆ ਬਾਹਰ ਕਰ ਦੋ ਬੇਟਾ ਬਾਹਰ ਕਰ ਦੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੰਮਾ ਦੀ ਯਾਦ ਆਈ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਫੁੱਲ ਐਟੀਟਿਊਡ ਮੈਂ ਬੰਦਾ ਜੋਰਾਵਰ ਮੈਨੂੰ ਐਟੀਟਿਊਡ ਕਾਹਦੇ ਲਈ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਪੁੱਤ ਪੈਰੀ ਹੱਥ ਕੌਣ ਲਾਊਗਾ ਮੰਮਾ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਮੰਮਾ ਦੇ ਪੈਰੀ ਹੱਥ ਤਾਂ ਲਾ ਦਿਓ ਇਹਨੂੰ ਬੋਲੋ ਪੈਰੀ ਹੱਥ ਲਾਓ ਗੇਟ ਮਤਲਬ ਅੱਛਾ ਗੇਟ ਖੋਲਣ ਵਾਲੇ ਸੀਗੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਛੇ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਛੇ ਅੱਛਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੁਸ਼ੂ ਵੀ ਆਏ ਸੀ ਉੱਥੇ ਆਇਆ ਛਾ ਕੀਤਾ ਨੀ ਤੁਸੀਂ ਸਵੇਰ ਦਾ ਸ਼ੁਸ਼ੂ ਪੂਰੀ ਦਿਖਾਈਓ ਸ਼ੁਸ਼ੂ ਕੀਤਾ ਨੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਉੱਥੇ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਮ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਮ ਸ਼ੁਸ਼ੂ ਆਇਆ ਮੈਨੂੰ ਹੈ ਬੇਟਾ ਮੈਂ ਖੋਲ ਦਿੰਦੀ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਪਰ ਬੇਟਾ ਤੁਸੀਂ ਲੰਚ ਬਾਕਸ ਤੋਂ ਫਿਨਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਕੇ ਆਏ ਪੁੱਤ ਤੁਸੀਂ
लो मैं खोल दें ऐथे बेटा अपने ना सोने करके अपने आप खोल सकते होली खोली पर आवाला खींचो आवाला खींचो खींचो जो अच्छे हूँ इत तो हूँ इत तो फिर तो कोई भी नहीं बनिया दोस्त आज गल भी नहीं कीती किसी ने तोड़े नाल किसी ने नहीं कीती कीती सी खेलिया भी नहीं तोड़े नाल कोई आज क्यों बेटा मैं तो बस चुल्ले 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 और की कहंदे मैम मैम ने तोड़े नाल गल कीती कीती की कहंदे से बिल्कुल आ भाई ना मुझे ऐसा सी हैं हाँ रखो साड़ी पाई सी उन्होंने हाँ ऐसा दी पांदे ऐसा दी हाँ बेटा पर्पल कलर हुंदा बैंगनी जिद्दा बैंगनी जिद्दा शाबाश बैंगनी कलर हुंदा पुत तुसी आज मौत दे दो अच्छा हुन तुसी की देखना काटू ठीक देख लो मेरा पुत फिर तुसी रोटी खाओगे फिर सो जाओगे ठीक है निन्नी भी आंदी थोनू था नहीं हां मैं भी नहीं आंदी अच्छा निन्नी टाइम हो जाऊंगा ना तब ठीक है ठीक जी बहुत सोने लगदे मेनू आज होली होली पुत होली होली बस हूं शाम के रख दो अपनी चीजा ऐदा नहीं रखी दी हाँ तो खा लेना बैग तो फ्रेंड्स आज जोरावर का फर्स्ट दिन है और जोरावर से ज़्यादा तो मेरी नई जर्नी अब स्टार्ट हो रही है स्कूल डेली अब मुझे भी इसके साथ साथ सारी एक्टिविटी करनी पड़ेगी पर चलो कोई बात नहीं माँ हूँ मैं हर काम करूँगी और मेरी आंखों में खुशी के आंसू भी है क्योंकि आज मेरा पुत्र जो है पहला दिन है उसका और वाहेगुरु जी से यही अरदास है कि मेरा पुत्र अच्छे से पढ़ाई करे और आप भी अपना आशीर्वाद ज़रूर बनाए रखिए और तब तक के लिए बाय बाय टेक केयर नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं और आप मेरे ब्लॉग को लाइक शेयर ज़रूर कर देना थैंक यू सो मच